दोस्तों अगर कोई व्यक्ति एरोप्लेन के इंजन के अंदर आ जाए तो उसके साथ क्या होगा, ये घटना 17 दिसंबर 2015 में हुई थी, जहां पर एक प्लेन मुंबई से हैदराबाद के लिए उड़ान भरने के लिए तैयार था और वहां चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो, जल्दी दबा दिया, घंटे में दबा देना, ठीक है। वहाँ पर मौजूद सभी टेक्नीशियन और इंजीनियर प्लेन के पार्ट को चेक कर रहे थे और तभी वहाँ पे मौजूद स्टाफ मेंबर के संकेत को पायलट इंजन स्टार्ट करने के संकेत समझ बैठता है और इंजन को चालू कर देता है। और दूसरी तरफ इंडिया का टेक्नीशियन अभी भी पुर्जों की जांच करने में लगा था और जैसे ही वो टेक्नीशियन इंजन के पास से गुजरता है तो 1.5 लाख आरएमपी की रफ्तार से घूम रहा इंजन उसे अंदर खींच लेता है और उसके हजारों टुकड़े कर देता है। गाइस क्या आपने कभी एरोप्लेन में ट्रेवल किया है? नीचे कमेंट में बताना।